मैं वहाँ पे खड़ा होता तब आता। अभी अभी हमें गेस्ट रूम से निकल के पार्क में आए हैं। चश्मा मैं और भाभी और भैया। ये डम है, ये सागर है और डम है यहाँ पे, और ये पार्क है। गेस्ट रूम से अभी खाना लंच करके आ रहे हैं। यहाँ पे फूल है और यहाँ पे पार्क है। ये मेरी भाभी है जो भी अभी चश्मा लगाई। ये मेरा अंश बाबू है। थोड़ा सा तुम भी मार दे भैया। चलो बुला रहे हैं। हाय चलो खड़ी हो खड़ी हो। ये मेरी भाभी है, वो मेरे भैया है। जल्दी। ये पार्क है। वीडियो बन गया। ये बहुत सारा फूल है, पेड़ है। यहाँ पे हम लोग बादल में आए हुए हैं। पहाड़ है यहाँ पे, पहाड़ से बादल निकल रही है। थोड़ी देर बारिश हुई है यहाँ पे। यहाँ पे बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है। हम लोग फैमिली आए हैं घूमने। वहाँ पे गांव बसा हुआ है पहाड़ के ऊपर, जो नहीं दिख रही है। पहाड़ बसा हुआ है। हम लोग पहाड़ के ऊपर हैं, यानी बादल में हैं अभी। बादल में हेलीकॉप्टर उतरता है यहाँ। चलो चलो। ये सागर है, वो डम है, डंप है जिसमें बिजली उत्पन्न होता है वहाँ से। यहाँ पे सागर है। ये गार्डन है। ये ना बेटा। पापा मम्मा, पापा पापा मम्मा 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 बेटा।